आप एक बार आगे झुकेंगे, फॉरवर्ड बेंडिंग कीजिए। सीधे रुकिए, नीचे जाइए, बस रुक जाइए, जहाँ तक जा रहे हैं अभी इतना जा पा रहे हैं। लगभग जो है 5-6 महीने समझ लो, इतना नहीं। अभी कोई पेन आपको मूवमेंट करने में आ रहा है? नहीं नहीं, इसमें नहीं आ रहा, बस ये नसों में आ रहा है। ठीक है, अभी शुरू कर। गहरा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर से गहरा सांस लेंगे, थोड़ा सा ऊपर कर दीजिए, गहरा सांस। छोड़िए लेना, छोड़िए छोड़िए, गहरा सांस लीजिए, फिर से गहरा सांस लेंगे, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए लेना, देखिए, गहरा सांस फिर से, हाँ, फिर से सांस, अब पोस्चर में चेंज है, कंधे अपने आप अभी तो कहीं कुछ नहीं लग रहा है, इस तरह पेन नहीं है, आगे झुक के देखिए, बस ये यहाँ पे आप, ठीक है, आज इतने रखिए।